दोस्तों कैसे हो आप सब। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल विशाल में। दोस्तों मैं बता दूं दोस्तों, आज मैं इंग्लिश से 20 ब्लास्ट की दोस्तों मैं ड्रीम11 लेके आया। ठीक है दोस्तों, जो कि मैं दोस्तों बता दूं कि GLO वर्सेस SOM के बीच मैच होने वाले है दोस्तों। इसके बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। मैं इसकी आपको बेस्ट से बेस्ट ड्रीम11 टीम देने की कोशिश करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो हम दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो मेरे चैनल पर नए हो मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना, जिससे कि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तुरंत के तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। ठीक है, तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में, टीम के बारे में। तो दोस्तों मैं बता दूं कि इस वीडियो में आपको दोस्तों पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है उसके बारे में बात करूंगा। विनिंग चांस क्या आता है, ठीक है दोस्तों। कैप्टन वाइस कैप्टनसी में बात करेंगे, जो प्रीवियस मैच हुई दोस्तों उसका डेटा कलेक्ट करेंगे। उसी के आधार पर मैं आपको दोस्तों बेस्ट से बेस्ट ड्रीम11 टीम दूंगा। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों मैं बता दूं कि दोस्तों आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या होने वाला है कि दोस्तों ग्रैंड लीग प्लस स्मॉल लीग की दोस्तों मैं एक टीम लाइव बना के देता हूं, जो कि मेरी थोड़ी अलग डिजर्जी है दूसरों से। मैं आपको बहुत ही बेस्ट टीम देने वाला हूं। ठीक है दोस्तों, तो कोशिश कीजिए कि वीडियो लास्ट तक रहो, अंत तक रहो, और कोई भी कंफ्यूजन हो मुझे आप बिना सोचे समझे आप मुझे कमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ता हूँ, और आगे बढ़ने के साथ हम दोस्तों प्रोसेसिंग देखेंगे कि क्या प्रोसेस है जिसके आधार पर हम ड्रीम11 टीम को क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों ये देखिए प्रीवियस मैच का डेटा है। ठीक है दोस्तों, ये प्रीवियस मैच का डेटा दोस्तों जिसके आधार पर मैं ड्रीम11 टीम क्रिएट करने वाला। तो दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ लास्ट तक रहो और टेलीग्राम से ना भूलिएगा। ठीक है, तो दोस्तों देखिए प्रीवियस मैच का डेटा होता है दोस्तों, उसके आधार पर अगर आप ड्रीम11 टीम क्रिएट करते हो तो दोस्तों आप हमेशा सक्सेस रहोगे और आपकी बेस्ट से बेस्ट ड्रीम11 टीम हमेशा बनेगी। ठीक है, तो कोशिश किया करो जो प्रीवियस मैच है उसका आप डेटा कलेक्ट किया करो। ठीक है दोस्तों, तो और दोस्तों सबसे बड़ा एडवांटेज ये भी होता है प्रीवियस मैच का डेटा कलेक्ट करने के दोस्तों, कौन से बल्लेबाज होंगे, कौन से गेंदबाज होंगे, क्या होंगे, कैसे होंगे दोस्तों, आपको पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि उनकी ऑर्डरिंग क्या होती है। ठीक दोस्तों, एक कौन से बल्लेबाज पिछले मैच में एक्सचेंज हुए थे, उनकी ऑर्डरिंग थोड़ी चेंज हुई थी दोस्तों, इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आप बेस्ट से बेस्ट ड्रीम11 टीम हमेशा क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद दोस्तों बात करते हैं प्रीवियस मैच की। दोस्तों मैं बता दूं कि दोस्तों SOM टीम का मैच है इस टीम से हुआ था। ठीक है दोस्तों, SOM टीम ने 153 का टारगेट दिया था और इस टीम ने 6 विकेट से मैच जीत लिया था 18 ओवर में। ठीक है दोस्तों, SOM टीम की अगर ऑर्डरिंग की बात कर ले तो दोस्तों टॉम बॉटम ओपनिंग करते हुए मिल जाएंगे, डेविड कॉनवे आपको ओपनिंग करते मिल जाएंगे, विल समिथ वन डाउन आते हैं, उसको दोस्तों लेविस गॉर्थ मिल सकते हैं, फिर टॉम लॉमनी मिल सकते हैं, लिविस जार्डी मिल सकते हैं। ठीक है, उसका दोस्तों आपको बिग गेन मिल सकते हैं, फिर क्रेग ओवर्टन दिख सकते हैं, मैर्चेल डी लिंडे मिल सकते हैं, जैक ब्रुक मिल सकते हैं, मार्क्स वालर मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर वहीं इस टीम के मैं बॉलिंग की बात करूँ तो बॉलिंग में दोस्तों आपको बता दूं कि स्टीव ओवर्टन, जैक ब्रुक्स, लिविस जॉर्ज, मैक्स वेलर और मार्चिन डी लिंडे और लिविस गिब्सन आपको बॉलिंग करते मिल जाएंगे। तो अच्छी टीम है, बेस्ट टीम है। आई होप कि आपको पूरी प्रोसेस समझ में आ गई होगी। दोस्तों हमने SOM टीम की बात किया, दोस्तों हम GLO टीम की बात करेंगे और उसके आधार पर दोस्तों को देखने के बाद एनालिसिस करने के बाद दोनों टीमों के बारे में हम दोस्तों ड्रीम11 टीम क्रिएट करेंगे। तो मेरे प्यारे भाइयों ये देखिए दोस्तों प्रीवियस मैच का एनालिसिस है दोस्तों। GLO टीम थोड़ी सी मजबूत दिख रही है, 165 रन का इन्होंने टारगेट दिया था, 106 टीम को 135 रन पे ऑल आउट कर दिया था। ठीक है, और इस टीम के अगर मैं बैटिंग ऑर्डरिंग की बात करूँ तो माइल्स अहमद आपको ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं, और उनके साथ दोस्तों क्रिस डेंट दिख सकते हैं, बेनी हाल वन डाउन दिख सकते हैं, ग्लेन फिलिप्स दिख सकते हैं, जेमी ब्रिसी मिल सकते हैं, जैक टेलर दिख सकते हैं, फिर रैन होगा मिल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर मैं इस टीम की बॉलिंग की बात करूँ तो बॉलिंग में दोस्तों बता दें कि डी वॉवेल, ठीक है दोस्तों, डेरियन वॉवेल बहुत अच्छा खासा गेंदबाज है, डेविड पेन, जॉस शॉ, रियान हिजेस, बेनी हावेल, ठीक है दोस्तों, और टॉम स्मिथ। ठीक है दोस्तों, तो अच्छी टीम, बेस्ट टीम। आई होप कि आपको पूरी प्रोसेस समझ में आ गई दोस्तों। हम इसी आधार पर ड्रीम11 क्रिएट करने वाले हैं। फिर से बोलता हूँ, बार बार बोलता हूँ कि वीडियो के अंत तक रहो, लास्ट तक रहो, कोई भी कंफ्यूजन हो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों अब मैं क्रिएट ऑप्शन में मैंने दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर दिया दोस्तों, हम टीम को क्रिएट करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, मैं दोस्तों पहले SOM टीम को लूँगा, फिर दोस्तों हम GLO टीम की बात करेंगे। तो SOM टीम के दोस्तों मैं टॉम बॉटम आपको ओपनिंग करते मिल जाएंगे, और डीम कॉम भी आपको ओपनिंग करते मिल जाएंगे, अच्छे खासे बेस्ट परफॉर्मेंस है। SOM टीम की बात करें तो मिडिल ऑर्डर में दोस्तों डब्ल्यू हम आते हैं वन डाउन, इनको आप ले सकते हैं। लुइस जॉर्ज दोस्तों बेस्ट ऑप्शन आपके पास है, गेंदबाजी भी करेंगे, बल्लेबाजी भी करेंगे। एल वॉर्थी की मैं बात करूँ तो प्रीवियस मैच में देख सकते हो दोस्तों, इन्होंने 45 रन पॉइंट बनाए थे दोस्तों, आप इनके साथ जा सकते हो, या मार्क वालकर भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। सी ओवर्टन दोस्तों आप नहीं छोड़ सकते, और मर्चेंट डी लिंडो को भी आपको नहीं छोड़ना है, इनको आपको 100% लेना है। तो दोस्तों मैंने 6 प्लेयर ले ली दोस्तों SOM टीम की। आई दोस्तों GLO टीम की बात करें, GLO में ग्लेन फिलिप्स दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ लेने के लिए। उसका दोस्तों वन डाउन के बाद सी डेंट के साथ आप जा सकते हो दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एम हमद भी है दोस्तों आपके पास एक ऑप्शन। ठीक है, उसके दोस्तों यहाँ से मैं बात करूँ तो दोस्तों बी हावेल को दोस्तों आपको नहीं छोड़ना है। इसको दोस्तों आर हिंगिंग की मैं बात करूँ दोस्तों, आर हिंगिंग भी अच्छे खासे परफॉर्मेंस है, पिछले में 109 रन का टारगेट दिया था दोस्तों, मैं इनको ले लेता हूँ। ठीक है, एक हमें गेंदबाज लेनी तो दोस्तों डी वावेल और डी पेन से किसी आपको, तो मैं डी पेन के साथ चला जाता हूँ। ठीक है, तो ये देखिए मैं दोस्तों फाइनल और बेस्ट टीम बन के तैयार। दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी में ग्लेन फिलिप्स या टॉम बॉटम के लिए दोस्तों मैं ग्लेन फिलिप्स को आपको रिकमेंड करता हूँ कैप्टनसी के लिए। वाइस कैप्टनसी की बात तो बी हावेल को मैं अभी के लिए दोस्तों मैं बी हावेल को वाइस कैप्टनसी रिकमेंड करता हूँ। ठीक है, तो ये देखिए मेरे दोस्तों फाइनल टीम और बेस्ट टीम बनकर तैयार हो चुकी है दोस्तों, जो कि आपको बहुत ही मदद करने वाली है, अब इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। ठीक है, तो ग्लेन मैक्सवेल को मैंने कैप्टनसी दिया है, टॉम बॉटम को लिया हुआ है, डीन कॉनवे को लिया है, सी डेंट को लिया है, डब्ल्यू समिथ को लिया है, लॉर्ड जॉर्ज को लिया हुआ है, आर हिंगिस को लिया हुआ है, वाइस कैप्टनसी मैंने बे हेविल को बना लिया, मर्चेंट डी लिंडे को लिया है, डी पेन को लिया हुआ है, सी ओवर्टन को लिया है। फिर से बोलता हूँ, बार बार रिपीट करता हूँ, ये बेस्ट टीम है, अच्छी टीम है, इससे बेहतर टीम आपको कहीं भी नहीं मिलने वाली है। ठीक है, दोस्तों एक मैं और आपको स्मॉल लीग की टीम बना के देता हूँ, जो कि आपको बहुत ही फायदेमंद होने वाली होगी। ठीक है,
तो बस आप लास्ट तक रहो, फिर से बोलता हूँ लास्ट तक रहा करो, अंत तक रहा करो। कोई भी कन्फ्यूजन हुआ करे बिना सोचे समझे मुझे कमेंट कर दिया करो, ठीक है। तो 1 मिनट दोस्तों, मैं आपको तुरंत के तुरंत एक और टीम बना के देता हूँ जो कि आपको बहुत ही मदद करने वाली है और आप इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। इससे बेहतर टीम दोस्तों आपको कहीं नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, एक और मेरी टीम और अच्छी और फाइनल टीम मेरी बन के तैयार हो चुकी है, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए मेरी फाइनल टीम आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों। ये फिर से मैं बता दूँ क्या दोस्तों, ये स्मॉल लीग की टीम है दोस्तों मेरी, ठीक है दोस्तों। स्मॉल लीग की टीम दोस्तों मेरी हमेशा बढ़िया होती है और बहुत ही बेस्ट, बहुत ही अच्छी खासी रैंक लेके आती है, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों मेरी टीम बन के तैयार हो चुकी है। इसमें मैंने क्या किया हुआ चेंजेस में, मैंने क्या बी हॉवेल को कैप्टनसी दे दिया हुआ है, वाइस कैप्टन से मैंने डी कॉनवे को लिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। मैंने एम मोहम्मद को यहाँ पे ऐड किया हुआ है, टॉम बॉटम है, ग्रैंड फिलिप्स है, सी डेंट, लुइस जॉर्ज, आर हिंगिस, मर्चेंट लेंगे, डी रॉयस, सी ओवर्टन। बेस्ट टीम है, अच्छी टीम है, इससे अच्छी टीम दोस्तों आपको कहीं नहीं मिलने वाली है, ठीक है दोस्तों। तो आई होप कि आपको ये पूरी प्रोसेस समझ में आ गई होगी और इस मेरे बताने का तरीका अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है दोस्तों। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ऐसे अच्छी वीडियो के लिए। मुझे सपोर्ट करते रहिए दोस्तों। टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलिएगा क्योंकि दोस्तों लाइन अप आउट नंबर दोस्तों मैं वहीं पे प्रोवाइड करता रहता हूँ और मैं वहाँ पे लगातार बना रहता हूँ, ठीक है। तो इसलिए मैं बार बार आपसे रिपीट करूँगा कि दोस्तों टेलीग्राम से जाकर जुड़ जाओ तुरंत के तुरंत और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, ऐसे ही प्यार करते रहिए। मिलता हूँ नेक्स्ट में, बाय बाय दोस्तों। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, ठीक है। बाय बाय दोस्तों।